अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे और एक हेल्दी लाइफ गुजार रहे होंगे। आज मैं आप लोगों को बताने जा रही हूँ एक ऐसे कहवे की रेसिपी जिसके 3 से 5 दिन के इस्तेमाल के बाद इंशाल्लाह आपकी दाई में रहने वाली खांसी और ज़ुकाम से आपको निजात मिल सकती है। तो चलिए आइए मैं आप लोगों को बताती हूँ इसकी रेसिपी। इसके लिए चाहिए आप लोगों को एक मोटी इलायची, काली इलायची जो कि हम लोग चावलों में डालते हैं। इसके अलावा हम लोग को चाहिए एक सब्ज़ इलायची जो कि हम नॉर्मली कहवे में यूज़ करते हैं। इसके अलावा हम लोग को चाहिए दालचीनी जिसको मैंने छोटा छोटा कर लिया है। और इसका जो मेन इंग्रेडिएंट है वो है गुल बनफशा जो कि हम लोग को चुटकी भर चाहिए, थोड़ा सा मैंने ले लिया है अंदाज़न। सब्ज़ इलायची और काली इलायची को मैंने पीस के उसके बीज निकाल लिए हैं। इन सबको हम मिक्स करके मैंने डालना है एक पैन में। इसके साथ साथ मैंने थोड़ी सी जेगरी इस्तेमाल की यानी कि गुड़। अगर शुगर का मरीज़ है तो इसकी जगह हनी इस्तेमाल कर सकता है। इसको हम लोगों ने पैन में डाल दिया है तकरीबन 1.5 कप पानी में और उसको हम लोगों ने उबलने के लिए रख दिया है चूल्हे पर। ये आपने इसको इतना उबालना है कि तकरीबन 1 कप पानी रह जाए यानी 1 कप कहवा रह जाए। इस 1 कप कहवे को आप लोगों ने रात को बेड पे लेट के सोते वक्त पीना है और ये 3 से 5 दिन आप उन लोगों के साथ शेयर कीजिए जो खांस के परेशान हो चुके हैं और बहुत दिनों की दवाइयों के इस्तेमाल के बाद भी उनकी खांसी ख़त्म नहीं हो रही। इंशाल्लाह 3 से 5 दिन के इस्तेमाल के साथ उनकी खांसी ख़त्म हो जाएगी। इसको इस्तेमाल करने का तरीका जैसे कि मैंने पहले भी आप लोगों को बताया कि रात को सोते वक्त जब आप बेड पे लेट जाएं तो इसको पीकर आप लोगों ने सो जाना है। इंशाल्लाह आपकी खांसी 3 से 5 दिनों में ख़त्म हो जाएगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, इसको शेयर ज़रूर कीजिए और कमेंट करके बताइए कि आपको कैसी लगी। वीडियो को आखिर तक देखने का शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़। It's the 6th day after 100 of the war in Gaza Strip, and people here in Gaza still live the genocide and displacement every day. And today we are in another intervention with Al Khidmat Foundation Pakistan here in Deir al-Balah city, in one of the biggest camps here in this city, where people still in need help and support in all aspects of life. Today we are distributing 25 kilos of flour for each family, and as you know, this item is one of the most important items for the people to keep them alive. Thanks for Al Khidmat Pakistan for this intervention, and thanks for all the donors for their donations, and we hope they continue in their donation and support. Thanks Al Khidmat Foundation Pakistan. نشكر خدمة باكستان على تقديمها الدقيق الطحين إلى مدرسة المنفلوطي في داخل إيواء في منطقة قطاع غزة داخل دير البلح، وكل الشكر والاحترام على دعمها لنا في ظل الحرب الذي جار على قطاع غزة. بسم الله الرحمن الرحيم. نحن نشكر خدمة باكستان لما تقدمه لنا من خدمات في مركز إيواء المنفلوطي في دير البلح من دقيق. كل الشكر لخدمة باكستان لما تقدمه لنا.